हो आप लोग। मैं रश्मि आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। फ्रेंड मैं फिर से आ गई हूँ और आप लोग की इतनी रिक्वेस्ट कि मुझे बहुत खुशी हुई कि आप स्नीजिंग चैलेंज वीडियो फिर से बनाइए, दोबारा बनाइए। तो मैं फिर से इसके करीब मैंने 10 पार्ट डाल चुके हैं, 9 से 10 करीब इतने डाल चुके हैं स्नीजिंग पे। प्लीज आप लोग वहां से चेकआउट कर सकते हैं। और फिर से मुझे यही वीडियो बनाने के लिए बहुत ज्यादा फोर्सफुली रिक्वेस्ट किया गया है प्यार से कि प्लीज मैम आप स्नीजिंग चैलेंज वीडियो बनाइए। तो मैं फिर से आप लोगों के लिए एक स्नीजिंग चैलेंज वीडियो फिर से लेके आ गई हूँ। विद इसकी हेल्प से ये स्टिक है और जूड़े में लगाने वाली स्टिक है और इसी से मैं स्नीजिंग करूंगी। और मुझे बहुत खुशी हो रही है कि आप मेरे इस वीडियो मतलब जितने भी स्नीजिंग वीडियो को मतलब देख रहे हैं, पसंद कर रहे हैं। तो थैंक यू सो मच। और आप लोग की रिक्वेस्ट पे थैंक यू सो मच एंड लव यू गाइस। थैंक यू आप लोग मेरा सपोर्ट करने के लिए कि आप लोग मेरा इतना सपोर्ट कर रहे हैं। और चलिए लेट्स स्टार्ट करती हूँ। मैं आज मैं हैंकी और इसकी हेल्प से करूंगी। स्टार्ट करते, लेट्स स्टार्ट वीडियो। क्लोज कैमरा, एक्शन। केयरफुली कर रही हूँ कि लगे ना। I'm so sorry.
देख सकते हैं, देखिए अब मैं इसे क्लीन करूंगी और इस रुमाल की हेल्प से इसे क्लीन करूंगी, फिर वॉश करता हूँ। देखिए आप देख सकते हैं इसे क्लीन करूंगी, मैं साफ करूंगी। ये देखिए पूरा रेड हो गया ये। ये देखिए आप ये देख सकते रुमाल गंदी हो चुकी है और मेरी नाक में कुछ भी नहीं है। देखिए आप इसमें भी देख सकते हैं, ये देखिए मेरी आप नाक देख सकते हैं बिल्कुल रेड हो चुकी है। और इस वीडियो को मैं यहीं एंड करूंगी और अब मैं जाऊंगी वॉश एरिया पे जहाँ पर अपने नाक को क्लीन करूंगी, धोऊंगी, है ना। और आज मैं धोते हुए नहीं दिखाऊंगी, मेरे वॉशरूम में थोड़ा सा क्लीन नहीं है और बाहर कोई बैठा हुआ है, तो मैं इस वीडियो को यहीं एंड करती हूँ। आई होप कि वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। पसंद आया तो मेक श्योर प्लीज उसे लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए जिससे कि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और एक चीज और बोलना चाहूंगी फ्रेंड, आप मेरी नोज देख सकते हैं बिल्कुल रेड हो चुकी है और प्लीज सपोर्ट कीजिए और बताइए स्नीजिंग चैलेंज पार्ट 10 कैसा लगा कमेंट्स में जरूर बताइएगा। और भी चैलेंजिंग वीडियो मुझे बताइए, कमेंट्स कीजिए और मैं उस पर जरूर बनाऊंगी। थैंक यू सो मच, आई लव यू, टेक केयर, बाय बाय।